वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद कफील वल्द मोहम्मद इकबाल। कफील बेटा आप रेडी हैं तो आ जाए। जाओ अनाया बेटा। शाबाश शाबाश आ गए। आपका पहले टेस्ट है कफील मेरे ख्याल में। ठीक है, तैयारी है आपकी थोड़ी बहुत? अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप पढ़ रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड? अच्छा जी बेटा, मुझे ये बता दें कि इस बटन का क्या नाम है और ये क्या काम करता है। ABC इस पे लिखा है और लाइन में लिखा है। चलिए खैर, नाम इसका पता है? अच्छा, इसका नाम है स्ट्राइक थ्रो बटन। किसी भी वर्ड को लिखने के बाद उसके दरमियान में लाइन ये वर्ड लगाता है, ये वाला बटन। चलें ठीक है बेटा, बैठे आप, शाबाश शुरू करें। ठीक है जी, देखते हैं कफील हमें होम रो बेटा आप करेंगे, नहीं रुक जाएंगे, आप लॉन्ग पे करेंगे। लॉन्ग पे यहाँ से आप चेंज करके लॉन्ग पे आ जाएंगे। टेस्ट हमारा हमेशा लॉन्ग पे ही होगा। शाबाश, जैसे ही आप रेडी होते हैं तो स्टार्ट कर दें। शाबाश। यस, ये जी हमारा इस बैच का पहला टेस्ट है आज। जी जी ठीक है। जी शबाज आ गए हो? हाँ जी, प्रैक्टिस कर रहे हैं, फिर इसके बाद आप ही की बारी है। शाबाश शाबाश कफील बेटा, बिल्कुल फ्री होकर लिखे। किसी भी किस्म की जो है टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चलें कोई नहीं, छोड़ दें, फिर अभी जो है वो बाहर वाले कंप्यूटर यूज करें। तेज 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 शाबाश शाबाश। गुड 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 शाबाश। ऐसे ही है बेटा, टेस्ट में ऐसे ही रहता है। शाबाश, कंप्लीट करें जितनी भी आती है, प्रोसेस से गुजरना ही जो है वो बात भी है। इसके बाद आप भी करिए। आप मुस्कुरा रहे हैं, बारी आपकी भी आ रही है इसके बाद, मतलब पीछे हो ना। अच्छा जी, 21 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड है कफील बेटा। आई 51 आपकी मिस्टेक्स थी, सारी मिस्टेक्स आपने ठीक की हैं। टोटल टाइम आपने 3 मिनट
20 सेकंड स्पेंड किया है। ठीक है, आगे शाबाश, नोट हमने कर लिए। कम स्पीड है लेकिन चूंकि पहला टेस्ट है, टाइम आपको कम मिला है, इंशाल्लाह ये जो है वो अगले टेस्ट के अंदर जो है ये ठीक हो जाएगा। ठीक है जी, थैंक यू।